अगर आपकी गाड़ी में P0302 फॉल्ट कोड आ गया है तो समझ लो सिलेंडर 2 मिसफायर कर रहा है। इसे इग्नोर किया तो इंजन डैमेज तक हो सकता है। 5 इम्पोर्टेंट पॉइंट। 1. P0302 का मतलब है सिलेंडर 2 सही तरीके से इग्नाइट नहीं हो रहा। 2. सिम्टम्स: इंजन वाइब्रेशन, फ्यूल कंजम्पशन बढ़ना और चेक इंजन लाइट ऑन होना। 3. कॉजेज: स्पार्क प्लग खराब, इग्निशन कॉइल वीक या फ्यूल इंजेक्टर में ब्लॉकेज। 4. कंप्रेशन इशू या वैक्यूम लीक भी सिलेंडर 2 में मिसफायर करा सकता है। 5. सॉल्यूशन: स्पार्क प्लग बदलो, कॉइल चेक करो, इंजेक्टर साफ करो और कंप्रेशन टेस्ट करो। तो दोस्तों, ये था P0302 कोड का क्विक सॉल्यूशन। क्या आपको भी मिसफायर की समस्या हुई है?